गुड मॉर्निंग गाइस, मेरा मिस्टर्स वैक्यूम करना पड़ता है ऐसे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो दिस वीडियो इज गोना बी अ लिटिल स्पेशल। इट्स नॉट अ नॉर्मल डे इन माय लाइफ वीडियो, बट वी आर आई एम मूविंग टू अनदर प्लेस। That is why I have started my packing. You can see my bag is over there and like it's already out. I still have to do a lot. This is the day one of my packing. Actually not day one technically because I started last night. But today morning I have started my work. I have my work from 8 till 4 and then I'm gonna pack my stuff. So let's go start our day. So I took out all the boxes जो भी मेरे पास मेरे शू के पड़े थे। Now I have to go and throw these out. Good morning guys, welcome to the day 2 of packing stuff. Did I just mention before that I am leaving in this week, in 1 week, not this week, 1 week. Today is Wednesday. I am gonna leave on next Tuesday, so only few days left. I am quite lazy and I think I have decided to like pack every day a little and then clean as I go. But looking at my behavior, my laziness, I don't think that is gonna happen. At the end of like the last 3 days, I'm gonna pack. For this whole week, I'm just chilling and just relaxing. I've started packing, but I don't think I'm gonna end up that early. The plan is to get bags from my friend. So I have decided to take one or two suitcases from my friend. Two suitcases are mine. So in total, like 4 suitcases is what I think I'm gonna need. So let's see. For now, I'm just gonna get a suitcase from my friend and then pack in that so that I can take his suitcase first and then come back on another weekend to get my suitcases back, and then I'll return those suitcases that I got from my friend, because I can't obviously take 4 suitcases with me. Taking 2 suitcases also like a big deal for me. I got this huge comforter from India, and now I have to pack this. Unfortunately, मेरा पूरा जो bag, मतलब आधा मेरा जो bag है वो ये comforter में जाने वाला है, because ये comforter इतना बड़ा है और इतना heavy है कि आधी जगह यही लेने वाला है। और मेरा plan है कि एक bag में बस ये comforter जाएगा और I think my jackets, and if I have some space in it, my shoes, but I'm still not sure. Let's see. So I got this packet. क्या होता है इसको? I don't know. My mom got this from India. और ये निकाल के एक ऐसे ऐसे vacuum करना पड़ता है ये ऐसे. So फिट हो जाएगा प्रॉपरली मेरे बैग में। अपडेट देखो, मैंने मेरी पूरी एक बैग फिल कर ली है। ये वाली जो मेरी बैग है पूरी पूरी खत्म है। स्टिल इतने सारे कपड़े बचे हैं। लाइक मेरे जीन्स तो पूरे के पूरे वैसे ही है, ये फिर मैंने फिर भी थोड़े बहुत रख लिए बाहर दिन के लिए, और जो एक्स्ट्रा मैं लेके जाने वाली हूँ फॉर फ्यू डेज मैंने बाहर रखे है कपड़े। बट फिर भी कितने कपड़े बाहर है और कितनी जगह, ये नहीं समझ आ रहा है मुझे ना। मेरा प्लान था कि मैं 2 बड़े बैग्स, मैक्स 3 बड़े बैग्स लेके जाऊंगी, बट सीम्स लाइक कि मुझे 4 लेने पड़ेंगे, बिकॉज कंफर्टर ही आधा लेने वाला है जगह और मेरी जैकेट आधी लेने वाले हैं। सो दैट इज इट, दिस इज द अपडेट फॉर द डे 2। देखते हैं और जो जो हो पाए आज के दिन। आज है थर्सडे। मैंने फर्स्ट अपना स्टार्ट किया था आई गेस मंडे को, और मैं 3 दिन कुछ काम किया नहीं है। आज थर्सडे मैं थोड़े बहुत काम करूँगी। मुझे अपने क्लोथ्स वॉश करने हैं, वो ड्राई करने हैं, फिर पैक करने हैं। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस। पैकिंग दीज क्रॉकरीज इनटू अ प्लास्टिक बॉक्स।
so it was safe. Super hungry, and I've packed all my food inside the suitcase, so I can't make anything for myself. So I'm going down to get some croissant or something like that for my breakfast. सो अभी हम जा रहे हैं इंडियन ग्रोसरी बिकॉज सारांश को ग्रोसरीज लेने और वो मुझ पर हंस रहा है फॉर नो रीजन. और लेना राइस और दाल है वो भी इसको फालतू में मुझे लेके जा रहा है ये. और फिर यहाँ से घर, घर से फिर से पैकिंग चलेगी, मुझे कपड़े धोने आज. लेट्स सी टाइम मिले तो सुखाने भी है उसके बाद वो फिर उसके बाद मुझे पैक करना पड़ेगा. मतलब टाइम जाएगा यार उसमें. मुझे भी धोना है आज. कितने बजे धोते हो तुम? अलग टाइम पे दूंगा. क्यों अलग टाइम पे? क्योंकि तुमको एक ही चाहिए ना धोने कपड़े. मैंने स्लॉट लिया है. स्लॉट? ये कब से होने लगा? मैं सोचा मैं रात को दूंगा. रात को 9:30 या 10 काम कर सकती हूँ मैं. पहले ले लेती हूँ, मेरा धो लेती हूँ, फिर वही मशीन पर भी ले लेती. हाँ ठीक है ना. मैंने पहले धो. अच्छा तुम ही धो लेती. ये बिल्डिंग, ये ट्यूबिंग इन वेल्स जैसे नहीं है? नहीं है. ऐसे ही थे फोटोज में? नहीं. है बोल. है ही, झूठ मत बोल. क्या ये एक्टिंग कर रहा है? हमारा एक इंडियन स्टोर है उलान स्टॉस में, उसके ये ऑलरेडी ब्लैकलिस्ट हो चुका है वहां से. अभी एक्टिंग करने का, इनकेस उसने देख लिया तेरी वीडियो तो गया बेटे. समझ आएगा उसको हिंदी है ना? ऑब्वियसली. Hello people, my face looks horrible right now because I'm just cleaning and a lot of things, okay, just ignore that. But sad thing is that today my fridge is leaving me. I've sold it and someone in the building gonna come and take it. So this is my little cute fridge. I'm sorry but you have to leave me. So this is, I just cleaned it up. This is how it looks right now. Oh, I forgot to put the tray. Wait, I was not using this, but I have to clean it because I wasn't using it. And now ये भाई बहुत सारा कचरा है, बहुत काम बाकी है यार, ये सब clean करना है. Actually a task to get this out. Oh wait, यहाँ पे actually wheels है इसको. Okay.
किधर गया योर बट आई एम सपोज टू वेट लास्ट नाइट आज कल सुबह निकलना है. आज बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल डे था मेरा. नहीं जस्ट बिकॉज मेरा ऑफिस था, ऐसे नहीं कि भाई घर में कुछ मैं काम कर रही हूँ इसीलिए स्ट्रेसफुल है, बट जॉब के वजह से था. बट फाइनली आज का दिन गया. टेकन अ लीव टमोरो और उसके बाद 3 तारीख है अक्टूबर, तो यहाँ पे छुट्टी होती है, नेशनल हॉलीडे ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी का. उस दिन यूनियन हो गया था उनका, पहले ऐसे 2 अलग अलग था जर्मनी, बट 3 अक्टूबर को एक साथ हो गया था, तो फिर इसलिए वो सेलिब्रेट होता. अपडेट, घर में बहुत कुछ क्लीन करना और पैकिंग करना बाकी है. आप देखोगे ना यूल बी लाइक भाई कल निकलना है ना, बिकॉज मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिला है लास्ट 2 दिन. आज फाइनली, मैं कल छुट्टी ले रही हूँ इसलिए ठीक है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली थी. अभी फ़िलहाल मुझे रात पूरी निकालनी है ऐसे ही साफ सफाई और पैकिंग में, बिकॉज बहुत सारा काम बाकी है. दिस इज़ द सिचुएशन. इससे बुरा रूम मेरा कभी नहीं था टू बी ऑनेस्ट. मैंने खाना भी मंगाया था बाहर से आज, जो मुझे खाने नहीं मिला, तो आधा से ज़्यादा बच गया है. अभी खाना पड़ेगा बिकॉज लेके नहीं जा सकती मैं. सो मेरे सारे शेल्फ की क्लीनिंग बाकी है, बाकी सब भी बहुत है यार, पता नहीं कब ख़त्म होने वाला है ये. गुड मॉर्निंग यू गाइस. तो ये है लास्ट मॉर्निंग इन कुजानोस हाउस. बहुत शोर है क्या? बट इट्स ओके, अभी शोर है बिकॉज थोड़े दिन के बाद मैं जहाँ जा रही हूँ वहाँ पे शोर आना थोड़ा मुश्किल होने वाला है, इज़ वॉट आई थिंक. अभी जाके पता चलेगा, मैं भी कभी जाके उधर विजिट नहीं कराया मैंने तो. या पैकिंग वैकिंग हो चुकी है, घर अपना साफ हो चुका है, और मेन बात है कि मेरे पास बहुत हो गया लगेज. मैंने सोचा था कि अपना एटलीस्ट 2 बैग्स में लेके जाऊंगी, बड़े 2 सूटकेस, बट अपेरेंटली एक इतनी हैवी बैग है कि मैं जो लेके जाने वाली हूँ वो हो नहीं पाएगा, वो अकेले लेके जाना पड़ेगा. तो आई गेस मैं एक अकेले बैग लेके जाने वाली हूँ आज. कल एज क्या हुआ है, मैंने बोला था कि मेरा कल छुट्टी है, लाइक बिकॉज नेशनल हॉलीडे है, तो मैं सोच रही हूँ कि कल फिर से आऊँ यहाँ पे टू गेट अनदर बैग. मतलब ये वीक में लिटरली 2 बार मेरा अप एंड डाउन होने वाला है, इधर से स्टुटगार्ट से ऐसे 3 बार. एक्चुअली आज मैं जाऊँगी, फिर कल फिर से आऊँगी, और फिर मे बी सैटरडे संडे फिर से आने वाली हूँ बिकॉज बाकी के बैग्स लेने के लिए. अभी फ़िलहाल एटलीस्ट 2 बैग लेके जाना ही पड़ेगा, एक बड़ी लेके जाऊंगी, एक छोटी लेके जाऊंगी. लेट्स इट. सारा कुछ क्लीन हो चुका है, ये थोड़ा बहुत सामान है जो मैं अभी इधर उधर रख दूंगी, और बेडशीट्स भी निकालने हैं. दिस इज मी. ये भी ठीक ठाक ही है, क्लीन ही है अभी सब. तो फाइनली पैकिंग वैकिंग हो गया, मैंने मेरे बैग्स अपने फ्रेंड के पास रख लिए है. मुझे बस अभी 2 चीज़ सेल करनी है, मेरी एक शूज़ है और ये एक क्या बोलते उसको स्टैंड है जो कपड़े सुखाने वाला होता है. तो फाइनली मैं ये 2 बैग्स लेके जा रही हूँ आज के लिए, कल फिर से आऊँगी. और ये है जो मुझे सेल करना है, ये भी मुझे सेल करना है. बाय द वे लास्ट व्यू, होपफुली वी गेट अ बेटर व्यू व्हेन वी लीव दिस प्लेस. I'm gonna miss this.
लास्ट सेट ऑफ माय बैग्स. दिस इज संडे एंड ओह माय गॉड आई कांट ब्रीद. ओके सो फाइनली आई एम हियर एंड इन स्टुटगार्ट इन लुडविग्सबुर्ग नियर माय प्लेस. सो आई थिंक आई एम गोना एंड माय व्लॉग हियर. इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो.